आजकल आपने आसमान में तारों जैसी ट्रेन को चलते हुए देखा होगा। आप भी सोच रहे होंगे कि ये क्या है। तो हम बताते हैं कि स्टारलिंक सैटेलाइट है जो कि एलन मस्क की स्पेस एक्स ने लॉन्च किए हैं। 60 सैटेलाइट्स को 2019 में लॉन्च किया गया था। अब तक 5502 सैटेलाइट अंतरिक्ष में भेजे जा चुके हैं और 2024 तक 12,000 सैटेलाइट अंतरिक्ष में भेजे जाने का प्लान है। आखिर ये करते क्या हैं अंतरिक्ष में जाकर? 56 देशों में हाई स्पीड इंटरनेट प्रोवाइड करवाया जाता है जो कि धरती से 550 किलोमीटर की दूरी पर है और 95 मिनट में ये पृथ्वी का एक चक्कर पूरा करता है। आपने भी यदि देखा है तो आप कमेंट करके हमें बताएं।